सो फाइनली आई गॉट द टिकट। मुंबई के लिए मिल गया टिकट और कल निकलना है। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू द चैनल। दिस इज मी सुशांत पांडे एंड यू आर वाचिंग ब्रांड न्यू वीडियो ऑफ सुश ब्लॉग्स। आई होप यू गाइज आर एब्सोल्युटली फाइन। दोस्तों आज मैं जा रहा हूँ, मुझे लेना है ट्रेन का टिकट मुंबई के लिए, लखनऊ टू मुंबई, बिकॉज कि मेरे भाई है कज़न, उनको जाना है मुंबई और वो अभी लखनऊ में है नहीं, तो मैं उनके लिए जा रहा हूँ टिकट लेने। फ़िलहाल मैं टिकट लूँगा पीजीआई से, क्योंकि चारबाग जो है वो यहाँ से दूर है और यहाँ पीजीआई में भी अवेलेबल है टिकट, तो उतनी दूर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। सो मैं इधर ही से जाके टिकट लेके आता हूँ। अभी मुझे निकालने हैं पैसे टिकट के लिए, तो यहाँ पे है एटीएम, ये इधर, और यहाँ से मैं निकाल के आता हूँ। फाइनली हमने निकाल लिए हैं पैसे और अभी जा रहे हैं पीजीआई की साइड। पीजीआई में जाके फिर वहाँ से लेते हैं टिकट। सो गाइज़ मैं हूँ अभी पीजीआई के अंदर। आप लोग देख लीजिए पीछे कुछ ऐसा है व्यू, लाइक ये दिख रहा है कुछ ऐसा नज़ारा। और मैं पीजीआई के अंदर ही टहल रहा हूँ अभी। यहाँ पे रोड वगैरह जो है वो बहुत ही फाइन बनी हुई हैं। बाकी यहाँ पे जो अंदर का व्यू है पूरा देखने का, वो बहुत ज़्यादा कूल है औसम में देखने में। तो ये ऐसा कुछ है। फिलहाल मैंने जैसा कि बताया आप लोगों को, मुझे लेना है ट्रेन का टिकट, तो चलिए मैं काउंटर पर जाकर टिकट ले लेता हूँ, वरना लेट हो जाएगा। तो लाइन बहुत ज़्यादा वाली लंबी लग जाती है यहाँ पर, तो इससे पहले कि लाइन लंबी लग जाए चल के हम टिकट ले लेते हैं और फ्री हो जाते हैं। तो यहाँ पे काउंटर है IRCTC का, तो यहाँ से मिल जाती है इसलिए टिकट, बिकॉज कि चारबाग में होती बहुत ज़्यादा भीड़ और मेरे घर से जो है वो चारबाग बहुत दूर है। बहुत दूर क्या मतलब, तो भी दूर है, नियर अबाउट 10 किलोमीटर्स। तो यहाँ पे ये जो है पीजीआई मेरे घर के नज़दीक पड़ता है। यहाँ से मैं बिना भीड़ के, बिना रश के आराम से टिकट ले सकता हूँ। तो चलो फिर यहाँ से ले लेता हूँ मैं टिकट जल्दी। हाँ गाइस, तो फाइनली मुझे टिकट मिल चुका है मुंबई के लिए और भाई को कल निकलना है, तो कल वो जाएंगे। आज का वर्क हो गया यहाँ पे, सो अभी निकलता हूँ मैं घर के लिए। हे गाइस, आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। वो रेड कलर का बटन है, नीचे से क्लिक कर लीजिएगा। मैं लेके आता रहूँगा आपके लिए ऐसे ही मोर इंटरेस्टिंग वीडियोस। और अगर आप फेसबुक और इंस्टाग्राम से आते हैं तो मुझे फॉलो कर सकते हैं सुशांत पांडे 01 पे। मैं मिलूंगा एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल गाइस, बाय बाय। I'm focused on you, baby. Lately you've been in my aim. I've been reaching out for you, and still that's so far away. Looking through the smoke in the mirror, crazy how I see you so clear.